संत महात्मा कहते हैं कि चोर को खांसी और संत को दासी शोभा नहीं देती। आश्रम में कभी दासी नहीं होना चाहिए और चोर को कभी खांसी नहीं आना चाहिए। अगर चोर चोरी करने गया और खांसी आ गई तो सर पे बहुत लठ बजेंगे। और महात्मा जी ने अगर दासी रख ली तो सोच लो फिर भक्ति तो गई। गुण मिले तो गुरु बनाओ, चित्त मिले तो चेला, मन मिले तो मीत बनाओ, पर ना रहो अकेला। बोलो राम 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 सीता राम।